क्या खास बात होती है? बावल जो नॉर्मल बावल साउंड है वो कैसी होती है, क्या होती है, कैसे आती है? सर वो एक स्पेसिफिक पैटर्न होता ये है पंखा कोई पर बंद मिनट करेगा? जो है वैसे ना। तो मैंने इसमें साउंड जी। सर पर जो मिनट 1 to 2 जो है वो नॉर्मल नहीं, कैरेक्टर कैसा होता है? नॉर्मल बावल साउंड का कैरेक्टर कैसा होता है? एग्जैक्टली। कौन बताएगा? 100 रुपये इनाम। गर्गलिंग। गर्गलिंग क्या होती है? ये साउंड जो सुनते हैं उसको गर्गलिंग कहते हैं। हाँ जी। अगर सबा बताए तो फिर 120 रुपये इनाम। जो नॉर्मल गट साउंड है उनका पैटर्न कैसा होता है? आप कभी ट्रेन के पास ठहरे हैं? जब ट्रेन गुजर रही हो तो कभी आपने देखा है उस साउंड में क्या खास कैरेक्टर होता है? सिंक्रोनाइज होती है। आ रही होती है, फिर वहां पहुंच जाती है, फिर जा रही होती है, तो क्या कहेंगे इसे? इसको कहेंगे असेंडो एंड डिसेंडो या डिक्रिसेंडो। ठीक है, असेंडो एंड डिक्रिसेंडो। ठीक है। नॉर्मल जो बावल साउंड होती है ना, जो आपको आती हैं, इफ यू आर वेरी विजिलेंट अबाउट दैट, इट इज जस्ट लाइक द असेंडो एंड डिसेंडो। दूर से आई, गुर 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 गुर। ठीक है। दूर से आई आवाज, आती स्पीड से है, लेकिन कैसे होती है? दूर से आती हुई सुनाई दी और फिर दूर जाती हुई सुनाई दी। पहले इंक्रीज हुई और फिर डिक्रीज हुई। दिस इज द नॉर्मल। ठीक है। तो नॉर्मल साउंड कैसी होती है? ये देखना है सब। वो जो तुम कहते हो ना स्लगिश, उसकी आज तक मुझे नहीं समझ आई कि स्लगिश से मतलब क्या है। अच्छा, जो दूसरी, जो जैसे बाज पेशेंट होते हैं जिनमें पैरालिटिक आइलियस होता है, उनकी साउंड कैसी होती है? आ भी रही होती हैं बाज दफा, तो किस तरह की आती हैं? पैरालिटिक आइलियस जो होता है एग्जेजरेटेड होती है। मैंने कहा है पैरालिटिक आइलियस। पैरालिटिक का क्या मतलब है? पैरालिटिक आइलियस का मतलब है वो पेशेंट जिनमें आइलियस शुरू हो चुका है, उनकी बावल साउंड कैसी होती है? दीज आर कॉल्ड टिंकलिंग साउंड। टिंकलिंग साउंड कैसे होती हैं? टिंकलिंग साउंड ऐसी होती हैं मच्छर जैसे गुजर जाए। आजकल इसके दिमाग में मच्छर भी है। अच्छा, हाँ, कैसे होती हैं ना? ये ऐसी होती है जैसे आप किसी जगह पे पानी खड़ा है ना और उसमें से कोई हल्की सी आवाज आती। ठीक है। आइलियस में है ना, और आइलियस वाले में से भी तो आवाज हिलते हुए जैसे उसे हिला, यानी कि एक हल्की सी आवाज आई। जस्ट इस तरह की नहीं होती जैसे असेंडो डिक्रिसेंडो वाली साउंड नहीं होती, बल्कि खड़े हुए पानी में से जैसे कोई आवाज एकदम, उसमें कोई चीज स्टोन फॉल करती है तो उसमें से जो आवाज आती है, जस्ट लाइक दैट साउंड, दिस इज कॉल्ड एज टिंकलिंग साउंड। हल्की सी आवाज आई है, वो असेंडो डिक्रिसेंडो जो टिपिकल है नॉर्मल साउंड वाली, वो नहीं होती। एग्जैजरेटेड जो बावल साउंड होती हैं उनकी एक तो साउंड की आवाज बहुत ज्यादा हो जाती है, और दूसरी उनकी और क्या चीज ज्यादा हो जाती है? नंबर ज्यादा हो जाता है। तो ये है जी जनाब। अब पब्लिश कर दूं तेरी ये सारी कहानी? नहीं सर, ना करना। अब तो मैं जरूर करूंगा, तेरी इजाजत की जरूरत नहीं है।